विजयी गाथा। त्रिलोकपति महादेव की कथाएं अनंत हैं। उनका हर रूप हर लीलाखंड रहस्य से भरा हुआ है। कभी भोले बनकर वे भक्तों को वरदान देते हैं, तो कभी रुद्र बनकर अधर्म का नाश करते हैं। आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूं महादेव के उस अद्भुत और रहस्यमयी रूप की गाथा, जिसे कम लोग जानते हैं। यह कथा है बटुक भैरव की। प्राचीन समय की बात है। पवित्र काशी नगरी ज्ञान और भक्ति का केंद्र थी। हर गली में वेद मंत्र गूंजते थे। हर घाट पर साधु संत तपस्या करते थे। लेकिन तभी एक असुर ने वहां भयंकर उत्पात मचाना शुरू कर दिया। वह मंदिरों को तोड़ता, यज्ञ वेदियां अपवित्र करता, साधुओं और भक्तों को सताता। धीरे धीरे काशी भय और अंधकार में डूबने लगी। लोग त्राहि करने लगे। यहां तक कि देवता भी उस असुर से भयभीत हो उठे। देवताओं ने मिलकर निर्णय लिया, अब समय आ गया है कि हम कैलाश चलें। केवल महादेव ही हमें इस संकट से मुक्त कर सकते हैं। देवताओं का विशाल दल कैलाश पहुंचा। वहां वे महादेव के चरणों में गिर पड़े। इंद्र बोले, हे देवाधिदेव, उस असुर ने भक्तों का जीना दूभर कर दिया है। कृपया हमें रक्षा प्रदान करें। माता पार्वती भी चिंतित हो उठीं। उन्होंने प्रश्न किया, स्वामी, आप तो त्रिकालज्ञानी हैं। आप सब कुछ जानते हैं। फिर क्यों कभी कभी भक्तों को संकट झेलना पड़ता है? महादेव ने धीमी मुस्कान के साथ उत्तर दिया, देवी, जब संसार का संतुलन बिगड़ता है, तब मेरा ही अंश किसी नए रूप में प्रकट होता है, और तब अधर्म का नाश होकर धर्म की पुनः स्थापना होती है। इतना कहते ही महादेव ने आंखें मूंद लीं। उनके शरीर से तेज का अद्भुत प्रकाश निकलने लगा। वह प्रकाश धीरे धीरे एक नन्हे बालक का रूप धारण करने लगा। बालक छोटा था, हाथ में एक पतली सी छड़ी थी। चेहरे पर मासूम मुस्कान थी, पर उसकी आंखों में गहरा रहस्य छिपा हुआ था। देवताओं ने आश्चर्य से एक दूसरे की ओर देखा। विष्णु जी ने प्रश्न किया, महादेव, क्या यह छोटा बालक उस असुर को परास्त करेगा? महादेव ने गंभीर स्वर में कहा, हाँ, यही है मेरा अंश। यही है बटुक भैरव। रूप में छोटा पर बल में अद्वितीय। यही असुर का अंत करेगा। रात का समय था। असुर काशी के मंदिर तोड़ने आया। मंदिर की घंटियां भय से कांप रही थीं। हवा में अंधकार और क्रोध की गंध फैली थी। तभी उसके सामने वही बालक खड़ा दिखाई दिया। असुर ठहाका मारकर हंसा, छोटे, तू मेरा क्या बिगाड़ेगा? तेरी यह छड़ी क्या मुझे रोक पाएगी? बालक ने शांत स्वर में उत्तर दिया, दुष्ट, तेरे पापों का घड़ा भर चुका है। आज तेरा अंत निश्चित है। असुर ने क्रोध में आकर बालक पर प्रहार किया। लेकिन उसी क्षण वह मासूम बालक रूप बदलने लगा। उसकी आंखों से अग्नि की ज्वाला निकलने लगी। चेहरा भयंकर हो उठा। हाथों में त्रिशूल प्रकट हुआ। वह अब नन्हा बालक नहीं, बल्कि स्वयं महादेव का भयानक रूप भैरवनाथ था। भैरव की गर्जना से आकाश गूंज उठा। धरती कांपने लगी। नदियों का जल उफान मारने लगा। सभी दिशाओं में भय का संचार हो गया। असुर ने पूरी शक्ति लगा दी। उसके प्रहार से पर्वत हिलने लगे। लेकिन भैरव अडिग खड़े रहे। भैरव ने त्रिशूल उठाया और कहा, अधर्म का अंत अब निश्चित है। क्षण भर में घोर युद्ध छिड़ गया। आकाश में बिजली चमकने लगी। धरती से अग्नि की लपटें उठने लगीं। अंततः भैरव ने अपने त्रिशूल से असुर का मस्तक काट दिया।
असुर का शरीर धरती पर गिरते ही चारों ओर शांति फैल गई। युद्ध के बाद भैरव वहीं काशी में स्थिर हो गए। तभी से वहां उनका मंदिर पूजित है। आज भी उन्हें काल भैरव कहा जाता है। मान्यता है कि काशी में आने वाला हर यात्री यदि काल भैरव के दर्शन न करे तो उसकी काशी यात्रा अधूरी मानी जाती है। युद्ध के बाद मां पार्वती ने पूछा, स्वामी तो क्या जब भक्त संकट में होंगे तब आपका यह भैरव रूप उनकी रक्षा करेगा? महादेव ने करुणा भरे स्वर में उत्तर दिया, हाँ देवी, जब भक्त सच्चे मन से मुझे पुकारेंगे, भले ही वे कहीं भी हों, मैं भैरव बनकर उनकी रक्षा अवश्य करूंगा। यह मेरा अटल वचन है। यह कथा हमें यह सिखाती है कि महादेव हर रूप में अपने भक्तों की रक्षा करते हैं। कभी भोले, कभी रुद्र, तो कभी भैरव बनकर। धर्म की स्थापना और अधर्म का नाश ही उनका संकल्प है। तो बोलिए हर हर महादेव। अगर आपको महादेव के अंश बटूक भैरव की यह अनसुनी कथा पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और ऐसी ही अद्भुत कथाएं सुनने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।